മഹാത്മാഗാന്ധിയെ നമുക്കെല്ലാവർക്കും അറിയാം നമ്മുടെ രാജ്യത്തിന് സ്വാതന്ത്ര്യം നേടിത്തന്ന നമ്മുടെ രാഷ്ട്രപിതാവാണ് അദ്ദേഹം എന്നാൽ ഈ രാഷ്ട്രപിതാവ് വയനാട് സന്ദർശിച്ചിട്ടുണ്ടെന്ന് എത്ര പേർക്കറിയാം ഇനി അറിയാമെങ്കിൽ തന്നെ വയനാട്ടിൽ ഒരു ദിവസം താമസിച്ചിട്ടുണ്ടെന്ന് എത്ര പേർക്കറിയാം ഇന്ന് നമ്മൾ കാണാൻ പോകുന്ന സ്ഥലം മഹാത്മാഗാന്ധി ആയിരത്തി തൊള്ളായിരത്തി മുപ്പത്തി നാല് ജനുവരി പതിനാലാം തീയതി വയനാട് സന്ദർശന വേളയിൽ വിശ്രമിച്ച ഒരു സ്ഥലമാണ് അതിപ്പോൾ ഒരു മ്യൂസിയമാണ് ഈ മ്യൂസിയത്തിൽ മഹാത്മാഗാന്ധിയുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് ഒത്തിരിയേറെ പത്രക്കട്ടിങ്ങുകളും അതുപോലെ തന്നെ ഒത്തിരിയേറെ പിക്ചേഴ്സും ഇവിടെ പ്രദർശിപ്പിച്ചിട്ടുണ്ട് ഈ മ്യൂസിയത്തിന് തൊട്ടടുത്ത് തന്നെ ഒരു ജൈനക്ഷേത്രമുണ്ട് അവിടെ നമുക്ക് ക്യാമറ അല്ല മ്യൂസിയത്തിനുള്ളിൽ അതീവ നിശബ്ദത നമ്മൾ പാലിക്കണം ഗാന്ധിജി താമസിച്ചിരുന്ന റൂമിൽ ഒത്തിരിയേറെ ടെലിഫോണുകൾ വെച്ചിരിക്കുന്നത് നമുക്ക് കാണാം ആ ടെലിഫോൺ എടുത്ത് ചെവിയിൽ വെച്ച് കേട്ടു നോക്കിയാൽ ഗാന്ധിജിയുടെ പ്രസംഗം നമ്മൾക്ക് കേൾക്കാനായിട്ട് സാധിക്കും ഇനി ഗാന്ധി മ്യൂസിയത്തിന്റെ വിശേഷങ്ങളിലേക്ക് നമുക്ക് പോകാം वो जराशी खान के लोगों को बहुत नहीं कह सका मेरे उसके पास वक़्त नहीं था तो मैंने कहा कि दिक्कत तो दे दो तो वो दूसरा नहीं कहते तो वो तो आ गए हैं लेकिन उनकी लड़कियाँ हैं बीबियाँ पड़ी है, है। दूसरे थोड़े हैं आपके तो बाक बाकी को तो मर गए निकाल दिए लेकिन दूसरे पड़े उनके हाल क्या होंगे उनको बता लीजिए तो कुछ तो करो अभी जहाँ हमारी हुकूमत है उसको करना तो चाहिए और तो नहीं करेंगे ऐसा तो है ही लेकिन वो बेचारे हुकूमत में पड़े हैं वो इतना वकत भी कहा से दे मैं तो दे सकता हूँ क्योंकि मेरे पास तो हुकूमत तो है नहीं तो उनको मैंने आश्वासन दिया और कहा कि आप ठीक कहते हैं कहा कि भाई हमको वहाँ सुरक्षित तो रखो आज नहीं ला सकते हैं जो तो नहीं सही लेकिन वहाँ हमारे कोई मर जाए या तो लड़कियों को उठा जाए क्योंकि तो बड़ा बहुत हमको सदमा पूछेगा आपको भी तो पूछना चाहिए कुछ हो तो अच्छा तो है तो तो मैंने कहा भाई अब शांत नहीं और आखिर में ईश्वर तो बड़ा है इंसान नहीं है लेकिन ईश्वर तो सबका बड़ा है उसके उसका भजन करो उसका नाम ले लो और सब अच्छा ही हो जाएगा और पीछे राव पिंडी के लोग टकरे उनको तो मैं उनके घर पर रहा हूँ मैं अकाशी खान में उन लोगों के घर पर नहीं रहा हूँ तो वो आई के घर पर मैं था इस वक्त रावल पिंदी में गया था बड़ा अच्छा आदमी है वो आ गया है वो है उसके साथ दूसरे जो राविंदू जी को बनाने वाले वाले हैं उनमें से मेरे पास आ गए उन्होंने कहा कि वहां जो पड़े हैं उसका क्या करें तो मैंने उनको कहा कि आप क्या क्यों आए वहां मर क्यों नहीं गए क्योंकि तो मैं उस पर कायम हूँ कि मैं नहीं चाहता हूँ तो कितना भी हम पर जुलम हो तो भी हम जी पड़े हैं वहां और मर जाए। मर जाएंगे कैसे के नहीं मरेंगे लेकिन ईश्वर का नाम लेते बहादुर होकर मरे ये लड़कियों को मैं क्या सिखाऊ उसको कहूँ मारो और मरो मारियोली चाहिए क्या लेकिन मरने का इलम तो हासिल कर सकती है ईश्वर का नाम लेती रहे कोई इंसान है बुरा आदमी है उसकी नजर गंदी हो जाती है तो फिर मुसलमान हो हिंदू हो सिख हो पारसी हो सोचा पड़ी है लेकिन कोई भी हो इतना तो करे कि हम उनके बस नहीं होंगे वो कहें कि चल पैसा देते पैसा के दौरान मार देंगे तो कह सकते कि अरे आप पांच मिनट के बाद मार है तो अब मार दे लेकिन मैं तेरे बस में नहीं आने का वाली हूँ ऐसा तो करें तब तो वो धर्म रख सकते नहीं तो ना धर्म के रहेंगे न कर्म के रहेंगे इसलिए मैं तो वही शिक्षा लूँगा जब तक मैं मेरी मिसार से दूसरी बात में नहीं कर सकूंगा लेकिन जो जो आपके तरफ से होते हैं हुकूमत में हैं। उनको तो सोचना पड़ता है कि आप लोग सब क्या चाहते हैं कांग्रेस को सोचना पड़ता है मुझको तो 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 नहीं सोचना पड़ता हूँ झंझट में पड़ूंगा तो मैं जाऊ ईश्वर को तो मैं भूलना नहीं चाहता हूँ इसलिए उनको छोड़ दिया तो मैं तो, तो भी सब लोगों को कहता हूँ सबसे बड़ा ज्ञान सबसे बड़ी बहादुरी और सबसे बड़ी समझ दुनिया की वो भी इसमें पड़ी है कि मरने का इलम सीखो तो जिंदा रह गए अगर मरने का इलम नहीं सीखते हैं तो बेमौत मर जाओगे तो मैं नहीं चाहता हूँ कोई भी बेमौत मर जाए तो उन लोगों को मैंने कहा कि आप जिंदा क्यों आइए क्योंकि उनके घर पर रहा उनको वहाँ पेशाना ना था वहाँ की कैंप में तीस हजार पड़े और रावलपिंडी में कहते हैं कि अठारह हजार पड़े

सुशीला बेन माथे तो उसको मैं छोड़ कर आया तो वो राशि हो गई कच्चा अभी तो कहता है वो सीधी बात है तो उनको कहा कि पिंडी के लोगों को भी आज कहा कि वो तो नहीं है मेरे से कुछ हो सकता है तो मैं तो कहूँगा मैं उन लोगों से मिन्नत करूँगा हुकूमत वाले और वो कुछ कर सकते हैं तो करें लेकिन आप लोग तो ऐसा यहाँ काम करें यहाँ ऐसा काम करें क्योंकि वो उसमें तो सिख भी है उसमें रोहिंद भी पड़े तो दोनों को ने कहा और पीछे वो तो वो तो पंजाब के हैं और पीछे पश्चिमी पंजाब में भी रहे तो सब जो रेफ्यूजी हैं वहाँ से आए थे उनको पहचानते हैं उन पर उन पर वो वो काबू भी रखते थे तो मैंने कहा कि वहाँ चाहिए आप और पीछे आपको तकड़े है होशियार है ऐसा न करें कि अभी हम सकते इसके बदले में हाँ वो तो कहा कि हमारे यहाँ घर कहा मकान कहा, कहा तो तो आकाश है और धरती पड़ी है वो मकान है तो उन्होंने कहा कि इतना भी नहीं है तो मैं कहता हूँ इतना तो कहीं भी जमीन नहीं है ऐसा नहीं है वो जमीन पर है तो क्योंकि मुसलमानों को हजा दिए हमने, हमने हमारे गए तो क्या ये कहूँ उन लोगों की मुसलमानों के घर में जाकर बेच जाओ वो तो मेरी जबान से नहीं निकल सकता मुसलमानों का घर जो कल था वो आज भी है उनका वो भाग गए डर के मारे तो मुझको खुश नहीं होना चाहिए कि भाग गए डर के मारे अगर अपने आप भाग गए हैं उनको ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में खुश रहेंगे तो खुश रहें चले जाए उनको कोई इजाजत करें और उनको जाने देना चाहिए उनकी कोई जायदाद है उनके जीवन वगैरह है वो ले जाए मुझको उसका दोष नहीं है। नहीं जाए और पीछे तो घर छोड़ देते तो घर तो पीछे कब्जे में लेते तब हुत वो घर का उपयोग कर सकती है लेकिन वो रहते हैं और वो बेचारे वो पानी वो खाए सब करें पुराने तो की दमें पड़े रहें, और वो हमारे उनकी कब्र के नजदीक पड़े रहें, वो भी में पड़े खुले में पड़े तो खुले में पड़े रहे और उनका मकान